दोस्तों, भारतीय सेना के अभ्यास के दौरान 3 मिसाइलें मिसफायर हो गई। भारतीय सेना मिसाइलों का परीक्षण कर रही थी, तब वे तकनीकी कमियों के चलते मिसफायर हो गई। यह अभ्यास राजस्थान के जैसलमेर क्षेत्र में किया जा रहा था। रिपोर्ट्स के मुताबिक पोखरण रेंज में फायरिंग एक्सरसाइज हो रही थी, जिस दौरान सतह से हवा में मार करने वाली 3 मिसाइलें मिसफायर हुई। 3 मिसाइलों ने क्षेत्र के आसपास के अलग अलग गाँवों में और खेतों में गिरी, जिससे जोरदार विस्फोट हुए। हालांकि भारतीय मीडिया ने दावा किया कि किसी भी तरह के जान माल के नुकसान की सूचना नहीं है। भारतीय रक्षा प्रवक्ता लेफ्टिनेंट कर्नल अमिताभ शर्मा ने भी इसकी पुष्टि की। उन्होंने कहा कि मामले की जांच शुरू कर दी गई है और उसी के अनुसार आगे की कार्रवाई की जाएगी। रिपोर्ट्स में विस्तार से बताया गया है कि मिसफायर की गई 2 मिसाइलों का मलबा बरामद किया गया है, लेकिन अधिकारियों को अभी तक तीसरे मिसाइल के मलबे का पता नहीं चल पाया है। भारतीय पुलिस और सेना के जवान फिलहाल तीसरी मिसाइल की मलबे की तलाश कर रहे हैं। इन मिसाइलों की रेंज 10 से 25 किलोमीटर के बीच बताई गई है। नचना के पुलिस डीएसपी कैलाश बिश्नोई ने भारतीय मीडिया को इस घटना की पुष्टि की और कहा कि अजासर गांव के खेत में एक मिसाइल मिली है, जबकि दूसरी मिसाइल दूसरे खेत में मिली थी। मिसाइलों के प्रभाव से बड़े गड्ढे बन गए थे। पिछले साल नई दिल्ली में सरकार ने मानक संचालन प्रक्रियाओं का उल्लंघन करने के लिए 3 भारतीय वायुसेना के अधिकारियों को बर्खास्त कर दिया, जिसके कारण एक मिसाइल मिसफायर हुई थी जो पाकिस्तान में जाकर गिरी थी। एक ब्रह्मोस मिसाइल 9 मार्च को 2022 में गलती से फायर हो गई थी। घटना के लिए जिम्मेदार तय करने सहित मामले के तथ्य को स्थापित करने के लिए गठित एक कोर्ट ऑफ इंक्वायरी ने पाया कि 3 अधिकारियों द्वारा मानक संचालन प्रक्रियाओं से विचलन के कारण मिसाइल को मिसफायर हुआ गया था। इन 3 अधिकारियों को मुख्य रूप से इस घटना के लिए जिम्मेदार ठहराया गया है। केंद्र सरकार ने तत्काल प्रभाव से उनकी सेवाएं समाप्त कर दी हैं। अधिकारियों को 23 अगस्त 2022 को बर्खास्तगी के आदेश दे दिए गए हैं। भारत ने 9 मार्च को गलती से पाकिस्तान में एक मिसाइल दागने की पुष्टि की थी, जिसके बाद इस्लामाबाद ने कहा कि 2 परमाणु सशस्त्र पड़ोसियों के बीच एक बड़ी आपदा और संभावित युद्ध शुरू हो सकता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। आशा है जानकारी पसंद आई होगी। हम मिलेंगे आपसे एक ऐसे ही वीडियो के साथ। जय हिंद।